आज जा चुके हैं सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन बनाने में। इसका प्रॉब्लम है, इसका ड्रायर खराब है। ये वाला ख़राब है, मतलब घूमता नहीं है। इसका मोटर ख़राब है, चेक कर चुके हैं तो मोटर भी ले आए हैं। वर्लपुल कंपनी का मोटर है, तो फटाफट इसको फिट करते हैं और बताते हैं।
इसके अंदर में पानी जाके खराब हो गया इसका मोटर अंदर में चल सेम 5 ठीक है ना 5 करने के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा।